Hello guys, how are you all? I hopefully believe that you all are quite fine. आप सब बहुत अच्छे होंगे. Over here, today we will discuss about your chapter 4 from your textbook snapshots. Here, chapter 4 is related with a short biography of Albert Einstein. As it has been depicted here, Albert Einstein at school. So, Albert Einstein at school, actually it has been taken from original biography of Einstein as the young Einstein. And this biography has been written by Patrick Pringle. But this part, in your chapter has been included as an extract from the young Einstein main or original biography of the Albert Einstein. So it has been included here as an excerpt, as an extract. It is a shorter, or we can say shortest part of the biography, which cover lifespan of Albert Einstein till school, or school life, we can say. Albert Einstein ka schooli jeevan kaisa tha, it has been depicted here in this chapter. Unka jo schooli jeevan tha, vidyalayi jeevan tha, how was it? Was it easy? Was it difficult? Was it challenging? Or was it pleasing? It has given here in this chapter. So student, we can say that Albert Einstein, who was born in Germany, I think on 14 March 1879, in a city of Germany, Ulm city, and Albert Einstein, German born Jewish family, related with German born Jewish family. एक यहूदी थे Albert Einstein, जिनका जन्म जर्मनी में हुआ था in 1879. So, Albert Einstein is famous for his invention in field of science. So, often we call him a great person of philosophy of science, who deals with philosophy of science. So, there are some famous invention invented by Albert Einstein as theoretical physicist. He worked in field of theoretical physics, and also he worked for photoelectric effect, for which he got Nobel Prize in 1921. 1921 Nobel Prize for photoelectric effect. He got Nobel Prize for photoelectric effect, and he has given theory of relativity, special relativity, or we can say also general relativity, which was previously propounded by great physicist Newton. So we can say that lifespan of Albert Einstein is very pleasing, interesting, outstanding, and full of consideration
full of enthusiasm. Here in this story, we will read about the father of modern physics. Albert Einstein is also known as father of modern physics. Albert Einstein is also known all over world for his valuable contributions to physics and theory of relativity, theory of photoelectric effect. However, in this story, इस कहानी में क्या है, what will be read? ये कहानी हमें क्या बताती है एल्बर्ट आइंस्टीन के जीवन के बारे में. Actually, this story deals with his school days, school life, which were not pleasing. It was not so much interesting. It was not as easier as we think, but it was full of difficulties and sorrow for him. Actually, the story begins with young Einstein, Albert Einstein, being in his history class. ये कहानी शुरू होती है जब Albert Einstein अपने इतिहास के क्लास में इतिहास के टीचर के समक्ष होते हैं. इतिहास के क्लास में जो इनके इतिहास के टीचर थे, Albert Einstein से पूछते हैं कि वाटरलू का जो बैटल था, व्हेन इट वाज हैपेंड, इट वाज आस्क्ड बाय हिस्ट्री टीचर, वाटरलू का युद्ध कब हुआ था. एंड देन आइंस्टीन रिप्लाइड दैट ही डिड नॉट नो देन व्हेन इट हैपेंड, ये कब घटित हुआ था. देयर वाज अ कन्वर्सेशन बिटवीन टीचर एंड स्टूडेंट. After some time, teacher becomes furious towards Einstein because there was a hot talking conversation also was going on between teacher and students. In this case, Albert Einstein, actually he was not supporting, he was not liking that scenario, atmosphere of education, of learning, and that's why he was opposing such educational sphere which was going on there in his school. He opposed to learn dates, chronological dates, historical dates, facts, which was unnecessarily imposed by his teachers upon him. तो यहाँ पर Albert Einstein सहमत नहीं होते हैं अपने टीचर से जो पूछ रहे हैं हिस्ट्री में कि वाटरलू का युद्ध कब होता है. Albert Einstein कहते हैं मुझे नहीं मालूम वाटरलू का युद्ध कब हुआ. फिर टीचर पूछते हैं क्या तुमने पढ़ा नहीं, अभी तो पिछले दिनों में ही बताया गया है, इस पर सारी चर्चा की गई है, क्या तुमने पढ़ा नहीं, क्या तुमने याद नहीं किया. Albert Einstein कहते हैं कि इसमें याद करने जैसा कुछ भी नहीं है जिसे मैं याद करूं. डेट्स को तो हम कभी भी किताबों में देख सकते हैं, किताब में लिखा हुआ है और फिर ऐसा ओरिजिनल स्टोरी में लिखा हुआ है कि आइंस्टीन किताब में देखते हैं. टीचर काफ़ी खफा हो जाते हैं, गुस्से में होते हैं, बोलते हैं कि अगर किताब ही सब कुछ है तो सारे ज्ञान, सारे ऑल द नॉलेज, अवेयरनेस आर इंक्लूडेड इन बुक्स, किताबों में शामिल है, तुम किताब में ही देख लो, फिर तुम्हें पढ़ने आने की क्या ज़रूरत थी, स्कूल आने की क्या आवश्यकता थी. Albert Einstein कहते हैं वास्तव में स्कूल आने का मेरा कोई इरादा ही नहीं था, अगर मेरे फादर मुझे स्कूल में नहीं भेजते तो शायद मैं स्कूल नहीं आता. इट वॉज सच अ टॉकिंग, सच अ कन्वर्सेशन, ऐसे वार्तालाप से लाजमी था कि टीचर गुस्से में हो जाएंगे,
फिर टीचर काफ़ी नाराज़ होकर कहते हैं कि तुम्हें अब स्कूल की आवश्यकता नहीं, स्कूल में रहने की या पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। कंप्लेन हो जाती है एल्बर्ट आइंस्टीन की प्रिंसिपल के पास तक, और फिर एल्बर्ट आइंस्टीन को स्कूल से निकाल दिया जाता है। वहाँ से चूँकि एल्बर्ट आइंस्टीन को अपने घर जाने में भी संकोच था, क्योंकि वो घर भी नहीं जाना चाहते थे, घर पर भी उनको अच्छा नहीं लगता था, और अब स्कूल से भी निकाल दिए गए, स्कूल में भी अच्छा नहीं लगता था। फिर वो अपने एक फ्रेंड यूरी से बात करते हैं टेलीफोन पर। यूरी से कहते हैं कि चलो कम से कम तुम्हारा जो एरिया है वो गंदा है, वो थोड़ा दिखने में अच्छा नहीं है, पर मेरे हालात से तो अच्छे हैं तुम्हारे हालात। यूरी कहता है कि ऐसी बात नहीं है, मेरे यहाँ का हालात भी बहुत जटिल है, इट इज़ सो कम्प्लेक्स दैट आई कैन नॉट डिस्क्राइब इन वर्ड्स। एल्बर्ट पूछते हैं आखिर ऐसा क्या है। यूरी उनका दोस्त कहता है कि वास्तव में हमारे यहाँ बहुत ही शोरगुल होता है, यहाँ भी परेशानी है, और यहाँ तो एक लड़का जो कि कॉलेज में एक दूसरे लड़के को का मर्डर कर दिया है, और मर्डर करने के बाद भी वह बहुत ही खुश होकर इधर उधर घूम रहा है, उसको इसकी कोई परवाह नहीं है। ऊपर से जहाँ पे मैं रहता हूँ वो स्थान भी बहुत शांतिमय नहीं है, वहाँ भी जो मकान मालकिन है अपने बच्चों को पीटती रहती है, और शाम को जब उसका पति आता है तो अपने पति उसका जो पति है वो अपनी वाइफ को पत्नी को पीटता रहता है। ये एक दृश्य दिखाया गया है, बताया गया है जगह जगह पे स्टोरी पे। फिर आइंस्टीन यूरी के पास चले जाते हैं, रूम शेयर करते हैं, वहाँ पे उनकी जो बहन है वो भी बीच में आया करती हैं और उनको का उत्साह बढ़ाती हैं कि देखो तुम तो अभी बहुत अच्छे हो, तुम पास हो सकते हो, अभी भी पास हो सकते हो, स्कूल से निकाले जाने के बाद भी तुमसे भी ऐसे बेवकूफ़ बच्चे हैं जो पास हो जाते हैं, तुम तो मतलब कुछ अच्छे हो, पढ़ने में भी ठीक हो। उसके बाद आइंस्टीन के मन में स्कूल को लेकर काफ़ी एक तरह से रिपल्सिव माइंड बन जाता है, घृणित मानसिकता बन जाती है कि स्कूल नहीं जाना है। यूरी से कहते हैं कि यूरी कोई ऐसा तरीका खोजो जिससे मुझे स्कूल ना जाना पड़े, इसके लिए एक ही उपाय है, क्योंकि मेरे फादर आएंगे स्कूल में एप्लीकेशन देंगे और वंस अगेन आई विल हैव टू गो टू स्कूल, फिर स्कूल जाना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ कोई तरकीब करते हैं ताकि स्कूल ना जाना पड़े। इसके लिए आइंस्टीन कहते हैं कि मैं क्यों ना नर्वस ब्रेकडाउन का एक अपना बना लूँ, छूटा एक वातावरण बनाऊँ ताकि मुझे नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है। इसके लिए एक डॉक्टर से सर्टिफिकेट ले लेते हैं, पर कौन से डॉक्टर से लें ये तो मुझे पता नहीं है। फिर यूरी कहता है कि तो वास्तव में बहुत अच्छा नहीं है, पर अगर तुम्हारी इच्छा है कि तुम नर्वस ब्रेकडाउन का बहाना बना सको और स्कूल न जाओ, तो मेरे पास एक फ्रेंड हैं जो कि अभी अभी कुछ ही दिन पहले डिग्री लेकर मेडिकल सर्टिफिकेट के साथ अपना क्लिनिक खोले हैं बिल्कुल नया, और शायद तुम उनके पहले पेशेंट बनोगे। चूँकि यूरी का वो फ्रेंड उन लोगों का सीनियर ही रहता है यूरी का, जो कि मेडिकल की डिग्री लेकर क्लिनिक खोलता है, और जहाँ आइंस्टीन को यूरी के साथ आइंस्टीन जाते हैं और डॉक्टर से बताते हैं कि मेरी ऐसी स्थिति है। डॉक्टर को पता चल जाता है कि नहीं, आइंस्टीन बहाना बनाना चाहते हैं, फिर भी डॉक्टर उनको जो है एक मेडिकल सर्टिफिकेट देते हैं नर्वस ब्रेकडाउन का। सर्टिफिकेट के साथ फिर आइंस्टीन को ये लगता है कि चलो इससे तो स्कूल से छुटकारा मिल ही जाएगा। फिर वो जाते हैं स्कूल, वहाँ पे वो अपने मैथ के टीचर से मिलते हैं, क्योंकि फर्दर क्लास आगे की जो
पढ़ाई थी, आगे का जो एजुकेशन था उसके लिए उनको साइंस की फील्ड लेनी थी, साइंस में जाना था, और वहाँ उनके मैथ के टीचर को रिकमेंड करना बहुत ज़रूरी था ताकि अदर इंस्टीट्यूट में फॉर फर्दर स्टडी वो एडमिशन ले सकें एज अ स्पेशलाइजेशन, एक स्पेशल सब्जेक्ट के रूप में सब्जेक्ट टीचर को प्रमाणित करना था, रिकमेंड करना था। मैथ के टीचर चूँकि बहुत ही खुश रहते थे अल्बर्ट आइंस्टीन से, उनकी आईक्यू लेवल से, और उन्होंने खुशी खुशी एल्बर्ट को मेडिकल सर्टिफिकेट दिया ताकि आगे जाकर एल्बर्ट अपनी पढ़ाई कर सकें। वहाँ पे टीचर ने ये भी कहा कि एल्बर्ट तुम मैथ में बहुत ही अच्छे हो और शायद तुम मुझसे भी अच्छे हो, और इसलिए मुझे सर्टिफिकेट देने में काफ़ी गर्व महसूस हो रहा है। एल्बर्ट सर्टिफिकेट लेते हैं मैथ के टीचर से, फिर मैथ के टीचर कहते हैं कि जाओ प्रिंसिपल तुम्हारा इंतज़ार ही कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। एल्बर्ट काफ़ी खुश होते हैं आइंस्टीन की, चलो मुझे मिलना ही था और वो मेरा वेट कर रहे हैं। फिर प्रिंसिपल के पास जाते हैं एल्बर्ट आइंस्टीन, वहाँ प्रिंसिपल और आइंस्टीन के बीच पुनः स्कूल को लेकर के प्रॉब्लम होता है। प्रिंसिपल उनको काफ़ी डांटते हैं, फटकारते हैं, स्कूल से निकालने की धमकी देते हैं। एल्बर्ट भी चाहते थे कि उनको स्कूल से निकाल दिया जाए। इस तरह इस प्रिंसिपल की मुलाकात के बाद एल्बर्ट आइंस्टीन वहां से बाहर निकलते हैं और फिर यूरी से मिलते हैं। यूरी से मिलने के बाद वह अपने जीवन की आगे की पढ़ाई, आगे की जो शिक्षा है, एजुकेशन है, उसके लिए आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर ये स्टोरी समाप्त होती है। यूरी विश करता है आइंस्टीन को कि जाओ तुम्हारे अब सुखद भविष्य के लिए सब कुछ सुखद ही होगा। इसके साथ कहानी समाप्त होती है। थैंक यू, थैंक्स।